कोई प्रॉब्लम होती है तो एक फिंगर ऊपर करना, बिल्कुल रिलैक्स, अच्छे से गहरी सांस लेते रहो। बिल्कुल लूज। जिस साइड की ज़्यादा टाइट है वहीं का ज़्यादा ट्रैकिंग आता है। नस खिंचा रही है। ये टाइट है कम, राइट साइड का टाइट है ना आपका। बस ठीक, नीचे जाओ, अब उल्टा देखेंगे। रखिए ही रखो, बिल्कुल रिलैक्स हो। यहाँ पर पेन होता है, एक इधर भी होता होगा। हाँ थोड़ा थोड़ा। और एक ये तीन जगह पर है पीठ में आपको। सबसे पहले अपन इसको लेते हैं, ठीक है। ढीला रखना बॉडी को, गहरी सांस लो। ढीला रखेंगे, बिल्कुल ढीला। सांस लो एंड रिलैक्स अगेन। ठीक है, चलो ये आपका हो गया, अच्छा यहाँ का, ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स। ठीक, वजन सीधा रखें।